जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अ ब्रांड न्यू व्लॉग। मेरा माना इतना क्यूट मानो, इधर तो देखो मानो मानो मानो। ए डीड, तू किधर? मानो और ओले ले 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 ओले ओ किसने बोला मेरी मानो को? किसने? तो गाइस देखिए, इधर देखो ना मेरी मानो, इधर तो देख लो। मेरी मानो मेरे से नाराज है, क्यों नाराज है, क्यों नाराज है? मेरी तो तमन्ना है, क्यों नाराज है? गाइस तो बताए ना, अभी मैं वही 3 साल पहले की साइकिल में बैठा हूँ। चारा हो गया, देखिए आवाज़ें किस तरह की आ रही है पैडल से। स्कूल मिलता है बैठते हुए, फिर भी रहा इसको भूलूंगा तो नहीं, क्योंकि अभी मैं इसको चला सकता हूँ। फालतू हो गया, फिर भी चलाएंगे ना। कपूरी होए गटे जी क्लास नी, हमार तेरा सी क्लास नी। उड़ जा आए आए टायर, उड़ जा सिम नहीं बोलेगी, उठ जा। दोनों मानो किधर बैठी है, थोड़ा जूम करता हूँ। दोनों मानो बैठी है, ये वाइट और वो ही ब्राउन। वाइट को देखे ना किधर बैठी। गाइस इन लोग को देखो गाँव का बैठी है। आज दिल ने कहा था मेरा व्लॉग बनाने का। चलो भाई ऊपर बैठो, ऊपर आओ। ऊपर आओ, चारों ऊपर आओ। लेफ्टर नीचे जा रहे हैं, आओ ना। देखिए गाइस, हाय प्यारो ऊपर से नीचे। तो गाइस इसी के साथ भरावा चुप कर जा। अब आज का इज्जत का जमाना ही नहीं, किसी का हम लोग प्यार करते हैं। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज।